कभी कभी जीवन में हम बहुत ज़्यादा ही थक जाते हैं, मन नहीं लगता, सपने अधूरे से लगते हैं और लगता है शायद खुशियाँ सिर्फ दूसरों के ही हिस्से में हैं। हम भूल जाते हैं कि फूल बनने के लिए हर बीज को मिट्टी में घुलना होता है। अंधेरे में रहकर भी उम्मीद का अंकुर जगाना होता है। कभी भी कुछ ऐसा ही महसूस करता है, वो उदास है, भटक गया है, पर जब समझता है कि मिट्टी ही जीवन का असली आधार है तो उसका मन फिर से खिल उठता है। यह कविता उसी एहसास की कहानी है, मिट्टी में जीवन। कवि पहली पंक्ति में ये कहता है कि मैं उदास हूँ, मन थका थका, हंसना चाहता पर मन रुका रुका, फूल सी खुशबू दिल में लाना पर मन उसका नहीं है माना। कवि जीवन में थका हुआ है, वह खुशी चाहता है पर भीतर से खाली महसूस करता है। वह चाहता है कि उसके भीतर के वैसा ही सुगंध, वैसा ही सौंदर्य फूटे जैसे फूलों में होता है, पर उसका मन तैयार नहीं है, जाग नहीं रहा। आगे कवि कहता है, देखता सबको फूल बनते, मिट्टी में मिलकर रंग चढ़ते, सोचा काश मैं भी होता, सबका फूल सख होता। कवि देखता है कि बाकी लोग मेहनत कर मिट्टी से मिलकर अर्थात संघर्ष करके खूबसूरत बन रहे हैं, सफलता पा रहे हैं। वह सोचता है काश मैं भी ऐसा होता, सबके प्रिय और सुगंध से भरा हुआ। यहाँ मिट्टी का मिलना अर्थात परिश्रम और विनम्रता को जगाना है। आगे की लाइनें कवि इस प्रकार लिखता है कि पर खुद से ही दूर हुआ वो, मिट्टी से मजबूर हुआ वो, समझ गया उम्र ढल गई, ख्वाहिशें सारी हल चल गई। ये लाइन कवि इसलिए लिखता है क्योंकि उसका उम्र धीरे धीरे ढल चुका है, अपनी सच्चाई से जो दूर हो गया है। वह जीवन की सच्ची जमीन यानी मिट्टी में कट गया है। वह शुरू से शुरुआत करना नहीं चाहता है। समय बीत गया है, उसके सारे सपने टूट गए, अधूरे रह गए। यहाँ यह दिखाया गया है कि जो व्यक्ति अपनी मूल पहचान भूल जाता है वह जीवन की खुशबू खो देता है। जब ये एहसास कवि को होता है तो आगे लिखता है, समझ में आया एक विचार, मिट्टी से ही जीवन का सार, अब डर के आगे मिट्टी दिखा, दोस्ती हुई फूल खिला। अंततः कवि को समझ आता है कि जीवन का असली सार मिट्टी यानी नम्रता, मेहनत, संघर्ष में छिपा है। जब उसने डर को अपने से दूर किया तो जीवन की सच्चाई को उसको अपनाया, जैसे कि फिर से उसका जीवन अंकुर फूटा, जैसे मिट्टी से कोई फूल अंकुरित होता है। आगे कवि लिखता है, अब कवि हंसता मिट्टी गले, खुशबू बन हर ओर चले, सीखा उसने खुद को चाहो, अपनी राह पे खुद ही राहो। कवि अपने वास्तविक स्वरूप को स्वीकार करके मिट्टी के अंदर जाना अर्थात शुरू से शुरुआत करना चाहा। वह जान गया है कि सच्ची खुशी दूसरों के जैसे बनने में नहीं बल्कि खुद को पहचानने में है। वह अपने जीवन में खुश है क्योंकि उसने खुद से प्रेम करना सीख लिया है। जीवन में दूसरों की राह देखकर खुद को मत बदलो, हर बीज का अपना समय होता है। वह मिट्टी को अपनाओ, एक दिन तुम भी अपने खुशबू से दुनिया महका दोगे। लास्ट का ये लाइन बहुत ही खूबसूरती से लिखा गया है, तो प्लीज़ शेयर करें। जय श्री हरि।